की जो पूजा करी थी पिंड की लड्डू, वो लड्डू की सारी सामग्री इसी दोनों में खाली कर लेगा। वापस बोल रहा हूँ, ध्यान दे रहे मनु, एक मिनट खड़ा हो जाए, मैं समझा दूंगा। मैं ऐसे क्या मिसगाइड हो जाता है मेरा लगा। जो यंत्र की पूजा करी थी हमने सुबह, उसको उठाने में कर दो और यंत्र को रख लेना, यंत्र को स्नान करा के वापस बाहर निकाल लो। और हाथ से आगे आगे निकाल दो इनको पानी। चलो हाथ जोड़ के लगा आपने जल लेकर के आपको 3 बार छोड़ना जल मम्मी क्या तू अम्मा मैं अजमेर से हूँ। आ जाओ सरेरा चैनल से। अच्छा कौन आपकी सरेरा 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 से और सिंगड़ा अपनी थाली में जो गणेश जी हैं उनके आज ये पूजा बूढ़ा पुष्कर क्षेत्र में जो करवाई गई है, पितृपक्ष अमावस्या जो कहलाती है साल भर में एक ही आती है, और आज के दिन जो पितरों को तर्पण वगैरह किया जाता है, पूजा की जाती है पितरों की, तो काल सर्प दोष पूजा भी आज यहाँ पर करवाई गई है। लगभग 71 यजमान जो है दंपति यहाँ पर विराज आए हैं, जोधपुर से, जयपुर से, फतेहपुर से, पाली से, मतलब राजस्थान के सभी क्षेत्र से यहाँ पर 71 आदमी आ गए थे। उन सभी की पूजा यहाँ पर काल सर्प दोष और पितृ शांति यहाँ पर करवाई गई है बूढ़ा पुष्कर क्षेत्र में। क्या आप मालूम है कि आज की पब्लिक कैसे विश्वास करती है, किस चीज़ को क्या फायदे राहु और केतु के बीच में सभी ग्रह आ जाते हैं अथवा अलग अलग ग्रह आ जाते हैं, तो काल सर्प दोष योग बनता है, और काल सर्प दोष योग बनने से परिवार में परेशानी, अशांति, व्यापार में बाधा, कार्य में रुकावट, संतान बाधा, संतान में परेशानी, और अपने जो है पुत्र जो है कहना नहीं मानना, आज्ञा नहीं मानना, आज्ञा का पालन नहीं करता है, और व्यापार में दिक्कत आती है, नौकरी में इनमें परेशानी आती है। अगर ये पूजा 3 बार जीवन में अगर करवाई जाती है, तो अगर ये 3 बार जो व्यक्ति अपनी पूजाएँ करवा लेता है, तो शायद भगवान उनकी जो है मनोकामना पूर्ण करते हैं। पुष्कर सरोवर के अलावा और कहाँ होती है पुष्कर सरोवर के अलावा ये तीर्थ क्षेत्र में होती है, जैसे उज्जैन होती है, अपने बिसलपुर होती है, गोकर्णेश्वर महादेव, और पुष्कर क्षेत्र में बूढ़ा पुष्कर क्षेत्र में होती है।
शुभ कब माने जाते हैं वैसे बताओ? जी ये सब कृष्ण पक्ष की पंचमी और अमावस्या के दिन और विशेष शिवरात्रि के दिन भी ये तीन ही योग जो है कालसर्प दोष योग के लिए शुभ माने जाते हैं। आपका नाम? जी मैं पंडित अभिषेक शास्त्री अजमेर से बीके कोल नगर अजमेर। कराएगी यहाँ पे? ये पूजा चिरायु ज्योतिष संस्थान के माध्यम से पिछले 8 साल से लगातार हम कराते आ रहे हैं और मैं सज्जन महाराज केकड़ी से हूँ और मेरे सानिध्य के अंदर यहाँ पर सैकड़ों जाति आते हैं और उनको जो है आज श्राद्ध पक्ष की शनि अमावस्या होने के कारण पितृ देवताओं की शांति के लिए और पितरों की तृप्ति के लिए कालसर्प दोष की तृप्ति के लिए ये कार्यक्रम कराया जाता है। इसमें हमारे पंडित अभिषेक जी शास्त्री जी व उनके साथ जितने भी जो पंडित हैं सभी का अच्छा सहयोग रहता है और बहुत अच्छी तरीके से पूजा कराई इसमें फ़ायदे किस प्रकार के हैं वैसे? इसमें जातक जो नौकरी से परेशान है, जो संतानहीन है, जिनके परिवार में रात दिन कले रहता है, बच्चे शराब पीते हैं, घर में उल फैल करते हैं और मतलब जो है माँ बाप का कहना नहीं करते हैं, ऐसे जातकों को हम ऐसी पूजा कराने से उनको काफ़ी फ़ायदा मिलता है, उनको शांति मिलती है और जीवन पर्यंत उनके कभी मतलब जो है पितरों का कोई भी दोष नहीं रहता। आज ये बूढ़ा पुष्कर में ही क्यों कराई गई पूजा? बूढ़ा पुष्कर में पौराणिक जो है मान्यता है और यहाँ पे कराने से पितरों की श्राद्ध पक्ष की पितृदेव की जो अमावस्या है इस पे विशेष जो है प्रावधान होता है जिसके ऊपर उनको जो है शांति मिलती है। नाम? आपका नाम? मेरा नाम सज्जन कुमार वैद बोलते हैं, वैसे सज्जन महाराज के नाम से मुझे लोग जानते हैं। मैं केकड़ी विराजता हूँ।